हेलो दोस्तों, वेलकम टू लीव। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस वीडियो के नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारी तमाम लेटेस्ट वीडियोस को देख सकें और उससे फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, इसी तरह अगर आपने हमारे ब्लॉग और हमारे पेज को लाइक नहीं किया तो उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। आप उनको विज़िट करें, उनको लाइक करें ताकि आप हमारी तमाम लेटेस्ट पोस्ट से फ़ायदा उठा सकें। आप अब हम आज की वीडियो की तरफ जाते हैं।